journey, sir? Problem, I mean, I have my family business as well as my own printing business also. My family business is animal food supply. And my own printing business is there, where I do canvas. Okay, so for last 8 years, 10 years, I mean, this family business was since my childhood. My father, grandfather started it. But day by day, just because of some problems, the business is going down and down and down. Even my printing business, as you know, about this digitalization and all, people have stopped printing, letterhead, visiting card. These are WhatsApp वगैरह के जमाने में अभी सब बंद हो गया. So I got an interest of doing this table tennis. So I never started at the young age doing table tennis, but just went to a club and then I started playing. So people over there, they started telling me, you've got good game, you've got good technique and all. But by that time, I was, around 20, around. So basically, I couldn't cope up to play to the state or the district or the national level. But I could manage to give practice to those people who were playing at that level. Okay. And then I started, then someone just came and told me, hey, why don't you start coaching and all. For last 8 years, now it is 9 years. We started obviously pandemic to chala gaya. Since 2012, I started doing this table tennis coaching. Basically, I am located at Mumbai Central YMCA for last 9 years, and I'm doing good over there as of now. And then there, I started getting buildings. There are the private buildings who has the clubs and all. So I started going there also. So now this has become my, main work. And this is my passion, actually speaking. When you get to do passion for almost 8 to 10 hours a day, how happy you will be? Yes, of course, sir. So this is how my journey started. And I'm pretty very much happy with what I'm doing right now. Okay. Except right now sitting at home doing nothing. Very frankly, nothing. Just because of the lockdown and all. Okay, sir. Table tennis में eye hand coordination का बहुत important role play करता है. जैसे हम eye hand coordination इस continuously वो लगता ही रहता है. तो सर उसको कैसे develop करना चाहिए सर? How to develop it? आपके पास दो चीजें हैं. एक तो हैंड आई कोऑर्डिनेशन भी बहुत जरूरी है, प्लस आपका जो पेशेंस है, पेशेंस आल्सो इज वेरी इम्पोर्टेंट. तो फॉर टीपी हैंड आई कोऑर्डिनेशन के लिए यू कैन हैव अ रैकेट इन योर हैंड एंड जस्ट स्टार्ट नॉकिंग द बॉल सो अपवर्ड्स. हाँ, ऊपर पंखा नहीं चाहिए. सो देयर शुड बी नो फैन अबव योर हेड एंड यू कैन स्टार्ट नॉकिंग देम. That's how you generate the hand-eye coordination. Then there is second other thing. आपके घर पे दीवाल है, खाली दीवाल है. दीवाल पे बॉल नॉक करके, बॉल को नॉक करना है, बाउंस होने देना है, फिर मारना है, फिर नॉक होके बॉल को नीचे आने देना है. This is how you have this hand-eye coordination. अब आपने जैसे hand-eye coordination का बोला, उसके साथ में your आईसेट, आपकी नजर, आपके रिफ्लेक्सेस भी अच्छे चाहिए इसके लिए. बेसिकली आप अगर टेबल टेनिस खेलते हो तो यू कैन बिकम अ वेरी गुड गोल कीपर और अ विकेट कीपर, बिकॉज यू गेट टीटी में जितने फास्ट रिफ्लेक्सेस होते हैं उतने ज्यादा किसी और स्पोर्ट्स में होते नहीं है. अंडरस्टूड? तो उसके लिए भी आप एक चीज, जैसे क्रिकेट में लोग नॉकिंग प्रैक्टिस के लिए एक बॉल रस्सी पे लगाते हैं और फिर नॉक करते हैं, यहाँ पे आप यही टीटी वाला बॉल हैंग करके उसको टू एंड फ्रो छोड़ो और आंख को सिर्फ मुंडी सीधी रख के आंख से वो बॉल को देखते रहो. उससे आपकी नजर भी बहुत ही अच्छी होती है. अब पेशेंस की बात करें यहाँ पे, तो
पेशेंस भी, आप क्या क्रिटिकल पोजीशन पे खेल रहे हो, आपके कितने पॉइंट्स गए हुए हैं, आप अगर इसमें भड़क गए तो योर गेम कैन बी ओवर विद इन फ्रैक्शन ऑफ टाइम. सो वो पेशेंस ऑल्सो टीचेस यू इन टीटी. ओके सर, अंडरस्टूड सर. सर माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जैसे टेबल टेनिस में सिंगल्स भी होते हैं वैसे डबल्स प्लेयर्स भी होते हैं, दो यहाँ पे होते हैं दो यहाँ पे होते हैं, तो सर उन दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन कैसे बिल्ट अप होता है? बेसिकली इनमें सिर्फ इनिशियली आपका पार्टनर जो है आपको बताएगा कि मैं ये टाइप की सर्विस कर रहा हूँ, वो टेबल के नीचे वो उंगलियां दिखाते, तो बेसिकली वो पहली सर्विस के बाद में आपके पार्टनर को क्या रिएक्ट करना है वो सिर्फ बता देता है. Okay. लेकिन इसमें यू नीड टू हैव प्रेजेंस ऑफ माइंड कि आपका सामने वाला क्या खेल रहा है और आपको उस हिसाब से आपको वो खेलना है. अब अनफॉर्चुनेटली अपने इंडिया में सिर्फ नेशनल लेवल्स पे डबल्स की टूर्नामेंट होती है, यहाँ अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल में या फिर स्टेट लेवल पे डबल्स आजकल ज्यादा प्रेफरेबल, यानी 10-12 years since it's not preferable. Yes, sir. अभी 2-3 साल से अभी बॉम्बे में MSL चालू हुआ है, तो उसमें डबल्स के मैचेस चालू किए हैं. तो बेसिकली हमारे यहाँ पे अभी फिलहाल ना वी आर एक्चुअली मींस आई वुड लव टू, बट हमारे यहाँ पे ज्यादा डबल्स के मैचेस होते नहीं. Okay. ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. लेकिन जैसे आपने मेरे को पूछा, मैंने एक ही चीज का जवाब दिया, प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस खेल में. आपने कौन सा शॉट मारा, उसके बाद में आपके अपोनेंट ने कौन सा शॉट का रिप्लाई किया, उस हिसाब से आपको खेलना है. यू ट्रेन मेनी स्टूडेंट्स, जैसे किसी का पोटेंशियल काफी अच्छा होता है तो हमें लगता है कि वो काफी अच्छे आगे तक बढ़ पाएगा, और कोई स्टूडेंट्स ऐसे रहते हैं जो एवरेज लेवल पे होते हैं, जिन्हें हमें लगता है कि वो शायद आगे बढ़ भी पाएंगे या नहीं भी बढ़ पाएंगे, हमें पता नहीं रहता. तो सर जो ऐसे स्टूडेंट्स रहते हैं तो उनसे आप क्या एक्सपेक्ट करते हो? नहीं, मेरा एक्सपेक्टेशन सबसे ज्यादा ये रहता है कि मैं अगर इधर से नहीं तो उधर से सामने वाले को मोटिवेट करके उनके अंदर से उनका गेम निकालने की कोशिश करता हूँ. फिर बेसिकली नहीं तो प्रॉब्लम ऐसा होता है कि भाई किसी के पास सीखने की बहुत इच्छा है लेकिन उसका गेम आगे ही नहीं बढ़ रहा है, ऐसा सवाल होगा ना आपका. तो बेसिकली मैं उससे ट्राई करता हूँ कि भाई हो सके उतनी ज्यादा प्रैक्टिस करे. लेकिन अभी ऐसा है कि आज की तारीख में टीटी इज नॉट गिवन दैट प्रेफरेंस. अगर आपका बच्चा टीटी खेल रहा है तो पेरेंट्स क्या बोलेंगे, हाँ सर 7th-8th तक बच्चा खेलेगा, बाद में उसको करियर भी है आगे, तो 9th-10th में ही विल फोकस ऑन हिज स्टडीज. यू गॉट माई पॉइंट? तो बेसिकली एक्चुअली हमको जो इम्प्रूव ज्यादा करना है, ये ऐसा इम्प्रूव करना है. अभी कैसा है, अर्लियर टाइम पीपल एटलीस्ट यूज टू गेट जॉब्स इन गवर्नमेंट दिस थिंग, आजकल वो भी नहीं मिलता. आई हैव गॉट माई फ्रेंड्स हु हैव गॉट द जॉब जस्ट बिकॉज ऑफ पीटी, बट दैट इज माई एज फ्रेंड्स. उसके बाद में लास्ट 20-25 ईयर्स आई एम नेवर सीन एनीवन गेटिंग अ जॉब इन पीटी. If he's playing a district level matches or state level, आपको national champion ही बनना है तब आपको जाके job मिल रही है. आजकल ज्यादा मैंने देखा नहीं, I have not seen that. You're getting my point. So basically उस time पे हम उन बच्चों को पूछते हैं कि आप आगे, तो there are some kind of people who just wants to enjoy this game. Yes. So they are just playing. That's it. अब for example, बीच में अभी ये जैसे लॉकडाउन चल रहा था तभी मेरे को कई लोगों ने पूछा था कि सर आप ऑनलाइन क्लास इसके लिए ले सकते हो, तो मैंने बोला ये फिजिकल स्पोर्ट है, इसमें मैं मैक्सिमम आपसे एक्सरसाइज करा सकता हूँ, लेकिन एक्सरसाइज के बाद में आपको जो खेलना है वो तो यू हैव टू प्ले ना. Yes. इसमें मैं सिर्फ एक्सरसाइज सिखा सकता हूँ और कुछ ज्यादा नहीं कर सकता. पर आपने जो पूछा जैसे कि हाउ टू मोटिवेट देम, बस मैं सिर्फ चीयर करता हूँ उसे, उसे उस चीज के बारे में बताता हूँ, भाई तेरा ये चीज अच्छा है, तेरे ये चीज नहीं होना है, तो हम इस पे इम्प्रूव करें. Yes, तो अगर वो बच्चे इम्प्रूव किया
तो बहुत बड़ी बात है। अगर नहीं किया तो वो बच्चा, मेरे पास सीधे बच्चे है एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड, सर कंटिन्यू व्हाट वी आर डूइंग, वी हैव नो फर्दर फोकस, आई वांट टू प्ले स्टेट लेवल या नेशनल। अब मैं भी नेशनल लेवल स्टेट लेवल के लिए ट्रेंड नहीं कर पाता हूँ, द रीजन बिहाइंड दैट कि मुझे जिस बच्चे को नेशनल या स्टेट भी खेलना है उसके लिए ही हैज टू गिव मी 6 to 8, 6 hours मिनिमम अ डे टू प्ले। एंड पेरेंट्स भी बोलते सर रात में 2 दिन वो खेल रहा है ना, हमारे लिए बहुत है क्योंकि ये गैजेट्स यानी जैसे कि मोबाइल है, PS4 है, लैपटॉप है, इनसे ये लोग बाहर रहते हैं उन घंटों के लिए एटलीस्ट। मैं तो दिन भर बच्चे सिर्फ मोबाइल पे या उस पे रहेंगे तो मैं बोलता हूँ ठीक है। तो मैं एक्चुअली व्हेन आई स्टार्टेड आई वांटेड टू स्टार्ट लाइक दैट यू नो कीपिंग एट सम एज पीपल, यानी अभी अपने बॉम्बे अपने इंडिया में कैसा अंडर 10 अंडर 12, तो मैं हर एक कैटेगरी का एक बच्चा लेके मैं उसके ऊपर फोकस करने वाला था। लेकिन पेरेंट्स ने ही बोला कि सर हमारे बच्चों के पास इतना टाइम नहीं है देने के लिए, हम 4-5 घंटे फिर वो पढ़ाई कब करेगा। तो बेसिकली अभी मैं जाता हूँ बहुत सी जगह पे, यहाँ सब समटाइम्स तो आई हैव अराउंड 10 to 15 किड्स हु आर डूइंग ओनली वंस अ वीक। अब वंस अ वीक में हम कितना एक्सपेक्ट करोगे कितना सिखा सकेगा। अब ये है, दिस इज व्हाट इट इज। ओके सर, मूविंग फॉरवर्ड, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज के ड्यूरिंग द कंपटीशन या आफ्टर द कंपटीशन जब भी हो, तो फिटनेस के अलावा मेंटली प्लेयर्स को फिट कैसे रखा जाए, मेंटली उसे प्रिपेयर कैसे किया जाए सर, क्योंकि ड्यूरिंग द कंपटीशन उसका मेंटल प्रिपेयरनेस अलग होता है, आफ्टर द कंपटीशन हो, ड्यूरिंग द ट्रेनिंग हो, कभी भी हो, वो मेंटली हमेशा एक अलग अलग डायमेंशन में रहते हैं, तो सर उसे प्रिपेयर कैसे करना चाहिए। बेसिकली जैसे कि आप टूर्नामेंट के लिए जा रहे हैं, मैं खुद मेरे बच्चों को सीधा और सिंपल बोलता हूँ कि अपने आप को फोकस रखो, सामने वाला कौन है, इसका क्या लेवल है, ये कभी मत देखो। आप जाओ, आपको जो आता है, आपको उस टाइम पे जो दिखता है उस हिसाब से खेलो। मेंटल प्रेशर लेके खेलना बहुत ही थर्ड क्लास है, यानी यू नो डर डर के खेलना वो सबके, यानी सचिन तेंदुलकर का आज की तारीख में सबको होता था पहला बॉल फेस करने के बैठे, यू नो दे से बटरफ्लाइज इन द टमिल, यानी ऐसे गुड़गुड़ी होती है पेट में। yes, मैंने भी फेस किया है। लेकिन मैं बच्चों को जब भी जाते बोलता हूँ कि गिव योर 100% इररिलेवेंट व्हाट एवर हैपेंस देयर। मैं उनको एक और चीज बोलता हूँ कि मुझे तू वहां जाके जीतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, मुझे तू वहां जाके हाउ यू आर प्लेइंग ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, कि सर ने जो सिखाया है तुमको उस पे तुम कितना अप्लाई करते हो, दैट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग फॉर मी। सो मैं, मेरा बच्चा हार गया ना वो मैच, तो मैं उसे जाके ये नहीं बोलता हूँ कि क्या खराब खेला था, मैं उसको जाके ये बोलता हूँ कि बॉस तेरा वो वाला शॉट था ना वो तू कंटिन्यूस मारता तो शायद तुझे ये पॉइंट्स मिल जाते, या फिर तू थोड़ा, मैं उसको ये नहीं बोलता हूँ कि भाई वेरी पैथेटिक। आई ऑलवेज टेक समथिंग पॉजिटिव अबाउट इट एंड आई जस्ट टेल देम अबाउट दिस कि भाई अगर तू ऐसे खेल रहा है, तू अगर ऐसे खेलेगा, आई मीन देर आर सम पीपल हु आर ऑफेंसिव, देर आर सम पीपल हु आर अटैकिंग, मैं उनको बताता हूँ कि बॉस आपने ये जो खेला है इस हिसाब से अब आगे खेलोगे तो ये प्रोसीड पड़ता है। सो दिस इज आई मोटिवेट देम, जब मेरा स्टूडेंट कोई खेलने जाता है टूर्नामेंट में, मैं वहां पे जाता हूँ, उनकी मैचेस देखता हूँ, तब मैं हम लोग गाइडेंस भी देते हैं उस टाइम पे, क्योंकि गेम्स के बीच में वी कैन स्पीक टू अवर स्टूडेंट हाउ दे आर प्लेइंग एंड व्हाट दे शुड प्ले। तो उस टाइम पे तो मैं उनको बताता हूँ कि भाई सामने वाले का क्या वीकनेस है, तो उसके ऊपर अटैक करने की कोशिश कर या वो। लेकिन मैच खत्म होने के बाद, अगर वो मेरा बच्चा हार भी गया हो तो मैं उसे जाके ये नहीं बोलता हूँ क्या बकवास खेला है यार, हार्ड लक, ऐसे सब नहीं बोलता हूँ। मैं उसको जाके सिर्फ ये बताता हूँ कि यू नो तूने क्या क्या अच्छी चीजें की, और तू वो अगर अच्छी चीजें और ज्यादा करेगा तो तू आगे जाके और आगे बढ़ सकता है।
वो बच्चा फिर इतना मोटिवेट हो जाता है कि सर टेल मी व्हेन आर द नेक्स्ट टूर्नामेंट्स, यू नो, सो दे आर वेरी मच ईगर टू हैव दोस टूर्नामेंट्स. यस सर. और इसके लिए आई ऑल्सो हैव मेड अ प्लान हमेशा एवरी ईयर इन सितंबर, बिकॉज 1st सितंबर 2012 आई स्टार्टेड एट वाईएमसी एज एन ऑफिशियल कोच. तो आई ऑलवेज सेलिब्रेट 1st सितंबर एवरी ईयर एज एन माई एनिवर्सरी. So what I do at that time is I keep a small tournament for my students which play with each other in at YMCA, where I take the permission of my secretary at that time and I do that thing. So I have, you know, wo week ko September mein main Saturday evening ko mere bachcho ke tournaments rakhta hu. Ab mere paas elders bhi hain jo seekhne aa rahe. Ab bahut se logo ko tournament ke liye iske liye nahi aa rahe, उनको स्पोर्ट्स पे इंटरेस्ट है, वो पर्टिकुलर स्पोर्ट्स पे इंटरेस्ट, इसके लिए भी वो मेरे पास आते हैं. जो छोटे बच्चे हैं वो कभी कभी बड़े उससे कम्पीट नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनका थोड़ा सा गेम हाई लेवल का रहता है. ओके. तो फिर भी मैं ये छोटी टूर्नामेंट रखता हूँ बच्चों के लिए सैटरडे इवनिंग में और संडे मॉर्निंग को बड़ों की रखता हूँ. अब मैं क्या करता हूँ इसमें, जो मेरे बच्चे फाइनल्स में आते हैं छोटे बच्चे, उनको भी मैं दूसरे दिन संडे मॉर्निंग को बुला के इन बड़ों के साथ कम्पीट कराता हूँ. और इस तरह मैं इन लोगों को अपने कॉम्पिटिशन्स के लिए आई प्रिपेयर फॉर देम. देन ओके सर. यस सर. या ओके सर. काफी अच्छा इनिशिएटिव आपका. या अच्छा लगा सर सुन के कि आप ऐसा कुछ कर रहे हो. ओके सर, मूविंग फॉरवर्ड, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज सर, टेबल टेनिस को आफ्टर रिटायरमेंट कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं, मतलब इसमें और कौन सी चीजें हैं जो आप या कोई भी कोच और प्लेयर इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं? बेसिकली अपने को एक्सप्लोर करने की जरूरत ही नहीं है, आपको ये चीज बताएं तो, क्योंकि वी हैव अपने इंडिया में वेटरन्स टूर्नामेंट्स होते हैं, तो आज की तारीख में अपने बॉम्बे में भी होती है, यानी महाराष्ट्र में भी होती है, 39+, 49+, 59+, 65+, 79+, ये कैटेगरीज में टूर्नामेंट्स होती है, यानी उस एज के लोग जाके वहां खेलते हैं. और एवरी टू ईयर देयर इज वर्ल्ड वेटरन चैंपियनशिप हेल्ड इन सम ऑफ द अदर कंट्रीज. सो बेसिकली पब्लिक अपने यहाँ पे जो है वो आजकल वो फोकस करके भी जाते हैं, तो अपने को उसलिए ज्यादा इनिशिएटिव लेने की जरूरत नहीं है. या अभी लास्ट ईयर फ्रांस में होने वाला था पर जस्ट बिकॉज ऑफ पैंडेमिक नहीं हुआ, अब ये साल वो कंटिन्यू होने वाला है. और हर साल जिस कंट्री में होता है उसके बाद नेक्स्ट टू इयर्स के बाद जिधर होने वाला है वो बता दिया जाता है सर, वेयर इट इज गोइंग टू हैपन. ओके, व्हाट इज द बिगेस्ट लेसन टेबल टेनिस टॉट यू? मैंने जैसे पहले ही कहा था, पेशेंस. आई वॉज वेरी शॉर्ट टेम्पर्ड वेरी अर्ली इन इनिशियल स्टेज ऑफ माई डेज. एंड मैं खुद जब भी खेला हूँ तभी मैंने मेरे रैकेट्स तोड़े हुए, जस्ट आउट ऑफ एनी दैट टाइम देर वॉज नो कोच और समथिंग लाइक दैट. लेकिन जब से मैंने कोचिंग चालू किया और इसमें आया तो मैं बच्चों को यही सबसे ज्यादा सिखाता हूँ, डू नॉट गेट हाइपर. और खेलते हुए हर एक बच्चा हाइपर हो जाता है, एवरीवन्स पॉलिसी इज दैट, बट टीटी विल गिव यू वन इज रिफ्लेक्सेस, दैट इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. सेकेंड जैसे कि हैंड आई कोऑर्डिनेशन, एंड द मोस्ट थिंग इज दे टीच यू हाउ टू बी पेशेंट, क्योंकि इसमें आपको अटैक करना है तो वो रुक के करना है अटैक. जैसे कि हम क्रिकेट में बोलते हैं कि अटैक द बॉल फील्डिंग करने के टाइम पे, तो बंदा बाउंड्री से भागते हुए बॉल की तरफ आता है और बॉल अटैक करता है, बॉल को लेता है और थ्रो करता है. यहाँ पे वैसा नहीं है, आपको अटैक करना है तो आपको रुकना है, थोड़ा बॉल को तुम्हारे पास आने देना है और फिर उसको अटैक करना. सो बेसिकली पेशेंस इज द बिगेस्ट की फॉर दिस थिंग.
सर काफी अच्छा डिस्कशन था आपके साथ, काफी कुछ जानने को मिला, एंड आई होप कि किसी का कुछ बेनिफिट हो सके, किसी को कुछ गाइडेंस मिल सके आपके इस डिस्कशन के थ्रू. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सर.